अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है जी? अच्छा, आज मैं जो आपको गुलाब जामुन सिखाने वाली हूँ, इसकी इतनी परफ़ेक्ट रेसिपी है ना कि आप जो घर में बनाएँगे, तो इतनी जूसी और नरम बनेंगे ना कि आपको मज़ा आ जाएगा। ये मुँह में जाते ही घुल जाते हैं और देखें तो ज़रा ये कितने ज़्यादा जूसी हैं। अच्छा, अब आप बेफ़िक्र होके ये रेसिपी ट्राई कर सकते हैं और लेकिन आपने बहुत सारी चीज़ों का ख़्याल रखना है, मैं आपको बताती हूँ सब चीज़ों का। अच्छा, आपने क्रैक्स कैसे सँभालने हैं, आपने डो कितनी नरम रखनी है और क्या-क्या चीज़ें कितनी-कितनी डालनी है, मैं आपको बताती हूँ। ये आप देख लें, इतनी ज़्यादा चीज़ें इसमें यूज़ नहीं होती हैं, लेकिन फिर भी ये इतने मज़े के बनते हैं ना। अच्छा, अब आप जल्दी से इसकी इंग्रीडिएंट्स नोट कर लें। इसमें 1 कप ड्राई मिल्क पाउडर लेना है और ऑल पर्पज़ फ्लोर लेना है, मैदा जिसे कहते हैं। वो आपने 1 टेबल स्पून लेना है और बेकिंग पाउडर 1 टीस्पून लेना है। साथ में फ्रेश क्रीम चाहिए आपको 1 टेबल स्पून और 1 टेबल स्पून ही ऑयल भी चाहिए आपको। कोई भी कुकिंग ऑयल आप ले लें और एक बड़े वाला एग ले लीजिएगा। छोटा ना हो क्योंकि फिर अगर ये डो हार्ड बनी तो फिर ये गुलाब जामुन भी सख्त हो जाएंगे और क्रैक्स आपसे संभाले नहीं जाएंगे। और चाशनी के लिए 1 कप चीनी और 2 कप पानी ले लीजिएगा। साथ में कार्डेमम, जिसे सब्ज़ इलायची भी कहते हैं, 3 से 4 ले लीजिएगा और पिस्ताचियो आपको अगर चाहिए हो गार्निशिंग के लिए बस। अच्छा चलें जी, अब ऑयल इसका साथ देख लें जी। हमने एक तरफ ऑयल रख लिया और साथ में ये अंडे वगैरह निकाल लिए। अब सारी चीज़ें आपने पहले से प्रिपेयर कर लेनी है। लिक्विड मिक्सचर एक बनाना है और एक तरफ आपने सॉलिड मिक्सचर बनाना है। अब जैसे अंडे में हम मैंने ऑयल मिक्स कर दिया। 1 अंडा लिया था, उसमें 1 चम्मच ऑयल डाल लिया और एक ही बड़ा चम्मच, खाने का चम्मच जो होता है, वो क्रीम ले ली। फ्रेश क्रीम आप ले लें, जौन सी भी क्रीम लेनी है आपके पास, जो भी अवेलेबल है वो ले लें। अब ये लिक्विड पेस्ट हमने इकट्ठा मिक्स कर लिया। अब साथ में चाशनी बनाते हैं। जितने में चाशनी बनेगी इतने में वो उसका बैटर भी तैयार हो जाएगा। अब चाशनी 2 कप पानी लेना है और 1 कप चीनी लेनी है। इसमें हमने इलायची डाल दी और उसको गर्म करने छोड़ देना है। और चाशनी ज़्यादा थिक नहीं करनी है। ये आप देख लें, ये 2 कप पानी मैंने डाला है बीच में और 1 कप चीनी। थिक नहीं करनी है, बस आपने इसको चेक करने का तरीका ये है कि आपने जब शुगर मेल्ट हो जाए तो फ्लेम को स्लो कर देना है और ज़्यादा उसको पकाना नहीं है, थिक नहीं करनी है चाशनी। ना ज़्यादा थिन होनी चाहिए ना थिक होनी चाहिए। साथ में ऑयल भी बस डाल के रखते हैं ताकि बैटर हम जब रेडी कर लें तो बिल्कुल भी इसको हम रखें नहीं, जल्दी से फ्राई कर दें। अच्छा, ये मैंने अब एक तरफ लिक्विड मिक्सचर जो लिया था, अंडा, ऑयल और साथ में क्रीम डाली थी, उसको मिक्स कर लिया। अब इसको अच्छी तरह मिक्स करके मैं अलग से रख दूँगी। और साथ में अब मैं ड्राई मिक्सचर भी बना लूँगी। ड्राई मिक्सचर में 1 कप आपने लेना है ड्राई मिल्क, जो मैंने आपको बताया था इंग्रेडिएंट्स में। तो ड्राई मिल्क ले लेंगे और साथ में 1 टेबल स्पून लेना है मैदा और 1 टीस्पून लेना है बेकिंग पाउडर। ये अब मैंने बेकिंग पाउडर बीच में डाल दिया है, वो टीस्पून है। और अब ये मैदा ऑल पर्पज़ फ्लोर ले रही हूँ मैं, वो एक बड़ा टेबल स्पून है, मतलब जैसे जो खाने वाला चम्मच होता है। अब ये देखें, ये चाशनी रखी हुई थी मैंने। अब इतने मैं साथ-साथ चाशनी को भी देख रही हूँ, साथ-साथ मैं ड्राई मिक्सचर और लिक्विड मिक्सचर भी बना रही हूँ। अच्छा, अब इसको आपने ना अच्छी तरह एक दूसरे के साथ मिक्स कर लेना है, जो तीनों चीज़ें हैं। और जब ये अच्छी तरह मिक्स हो जाएगा ना, तो फिर मैं इसमें वो लिक्विड बैटर जो है ना, वो मिक्स कर दूँगी। अच्छा, आपने एक चीज़ का ख़्याल करना है कि ये डो ज़्यादा हार्ड नहीं होना चाहिए। अब ये मैं इसमें बस ये बीच में मिक्स करके इसका सॉफ्ट सा डो बना लूँगी। अगर आपको ये डो फिर हार्ड लगे ना, तो आप थोड़ा सा मिल्क ऐड कर लीजिएगा। और अगर ये आपको ज़्यादा सॉफ्ट लगे, तो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट लगे, तो फिर आप थोड़ा सा इसमें आप डाल सकते हैं, मिल्क पाउडर और डाल सकते हैं। लेकिन आप अगर इस क्वांटिटी के साथ बनाएंगे ना, एग्जैक्ट क्वांटिटी के साथ, आपने रेसिपी को शेयर करना है जो आप अपने घर में कप्स यूज़ करते हैं, तो उस हिसाब से ये सब आपने मेजर करना है। अच्छा, मेजरमेंट के लिए आपने बहुत छोटे कप नहीं लेने हैं, जो नॉर्मल साइज़ का कप होता है वो वाला यूज़ करना है। अच्छा, आप जो रेसिपी मैं जिस तरीके से बता रही हूँ, अगर आप उसी तरीके से बनाएंगे तो आपकी ये बिल्कुल नो फेल गुलाब जामुन होंगे। इसके अंदर गुठलियाँ भी नहीं बनेंगी और कोई क्रैक्स वगैरह भी नहीं बनेंगे। और इसका फ्राइंग का भी एक मेथड है, वो भी मैं आपको बताती हूँ साथ साथ। अच्छा, ये अब मैं साथ साथ चाशनी को भी हिला रही हूँ, ताकि ना ज़्यादा मतलब बहुत ज़्यादा थिक ना हो जाए। बस इसको आपने प्रॉपर चाशनी नहीं बनानी है, जो तार दो तार वो देखते हैं वो नहीं बनाना। बस इसको मेल्ट करना है और आपने इतना
अच्छा, ये मैं रात को 12 बजे ये शूट कर रही थी क्योंकि मेरे बेटों ने कहा था कि मामा गुलाब जामुन खाने हैं। तो ये एक रात पहले अगर मैं बना दूँ तो ये इनको स्टे देना पड़ता है, 3 से 4 घंटे तो लाज़मी स्टे देना पड़ता है शीरे में। तो ये बहुत ही सॉफ्ट हो जाते हैं और उससे ही जूसी हो जाते हैं, मतलब सारा शीरा जो है ना एब्ज़ॉर्ब कर लेता है। अब ये देखिए, मैं ये चेक कर रही हूँ, ये इस तरह से बस ये मेल्ट हो गई शुगर, तो बस इस तरह से बनना चाहिए फिंगर्स में, मतलब अलग नहीं हो रहा, लेकिन ये है कि बहुत ज़्यादा वो तार वाला नहीं है। इंशाल्लाह जब आप ये बनाएंगे ना तो आपका दिल खुश हो जाएगा आपकी खुशी का समा नहीं रहेगा मेरी तरह, और आप इसको बार बार ट्राई करेंगे इस रेसिपी को। ये इतनी इजी है ना बनाने में कि अब तो आप घर ही में गुलाब जामुन बनाएंगे, बाहर से नहीं लेके आएंगे क्योंकि बहुत मज़े के बनते हैं। और मुझे तो इस तरह के गुलाब जामुन बहुत पसंद है। इसमें आपको कोई गुठली नहीं मिलेगी, हार्ड भी नहीं होंगे और ये टूटेंगे भी नहीं। अब मैंने इसका डो बना लिया था, तो अच्छा डो आप देख लें सॉफ्ट सी डो है। अगर आपको ये हार्ड लगे तो आपने इसमें मिल्क ऐड कर लेना है, बिल्कुल सॉफ्ट सी, जैसे रसमलाई के लिए डो बनाते हैं इसी तरह आपने डो बनानी नहीं है। आपको आइडिया तो हो गया होगा कि मैं किस तरह की डो कह रही हूँ। अच्छा, इसमें वैसे अगर आपने प्रॉपर साइज़ का बनाना है तो 14 आपके बन जाते हैं ये 1 कप ड्राई मिल्क पाउडर से। अच्छा, आपने उसको स्टे बिल्कुल भी नहीं देना। अब यहाँ पे एक और टिप है कि आप जब ये फ्राई करेंगे ना तो ये आपका ऑयल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। अच्छा, बीच का क्लिप मैंने रिकॉर्ड नहीं किया था कि मेरी बेटी जागी थी, बहुत शदीद हो रही। ऑयल शुरू में गरम होना चाहिए, आपने हल्की आंच पे रख देना ऑयल को। अच्छा, जब वो गरम हो जाएगा तो आपने इसमें डालने हैं ये, और ये ऊपर जब ये डबल हो जाएंगे गुलाब जामुन, एक तो ये तैरना शुरू हो जाएंगे, ऊपर से ये जब डबल हो जाएंगे अपने साइज़ में, तो आपने बस जब डबल हो जाए तो आपने फ्लेम को थोड़ा तेज़ कर देना और उसे अपने हिसाब से कलर दे देना। मुझे डार्क कलर के गुलाब जामुन अच्छे लगते हैं, ब्लैक गुलाब जामुन, लेकिन मैंने खैर ब्लैक इसको किया नहीं था, डार्क किया था। फिर मैंने फ़ौरन ही उसमें से निकाल के शीरे में डाल दिया था। अब मैंने शीरे में डाल के इसको ढक दिया। अच्छा, अब शीरे में डाल के ना इसको आपने दम दे देना है, थोड़ा स्टे देने देना है। जितना आप स्टे देंगे उतना मज़े का जूसी बनेगा ये। और 4 से 5 घंटे का स्टे लाज़मी दें। फ़ौरन भी खाया जा सकता है, लेकिन बहुत मज़े के होते हैं इस तरह से। आप अगर एक रात पहले बना के रखें तो इतने ही जूसी होते हैं ना कि अब आप आगे वीडियो इसकी मैंने रिकॉर्ड की हुई थी। अब देखिए, मैंने क्रीम फिल करके, मुझे ये क्रीम वाले भी बहुत पसंद है, तो क्रीम फिल के करके मैंने ये बनाए थे साथ में। तो ये मेरे बच्चों को तो बहुत ही पसंद और है। इसकी जूसीनेस चेक करें, ये बहुत जूसी बनते हैं, आपको मज़ा आ जाएगा। आप ये लाज़मी ट्राई करिएगा मेरी ये रेसिपी, और मुझे ज़रूर कमेंट करिएगा कि आपके गुलाब जामुन कैसे बनाएं। लाइक एंड शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो। अल्लाह हाफ़िज़।